कैलाश मून और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल स्टेटस कैलाश मून। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आप एक नई रिंगटोन लेकर आया हूँ। अनुज आपको किरण ने याद किया है, प्लीज़ फ़ोन उठाओ। जो मेरे वीडियो के नीचे कमेंट आया था कि भाई मेरे नाम की भी एक रिंगटोन है वो बना दो, तो मैंने इस वीडियो के अंदर रिंगटोन है वो बनाई है। अगर आप अपने नाम की रिंगटोन बनवाना चाहते हो तो आप मेरे वीडियो के नीचे वो कमेंट कर सकते हो। यहाँ पर आप कमेंट भी कर सकते हो इस कम्युनिटी टैब में जाकर। और कल मैंने राहुल गोयल नाम की रिंगटोन है वो डाली थी। अगर आप अपने नाम की रिंगटोन बनाना चाहते हैं तो आप मेरे इस वीडियो के नीचे कमेंट है वो कर सकते हो। तो रिंगटोन को डाउनलोड कैसे करना है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, आप वीडियो को एंड तक वॉच कीजिए। तो अपने नाम की रिंगटोन बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद वहाँ ऊपर सर्च बार में लिख देना है काइन मास्टर, KINE काइन मास्टर। जो सबसे पहले ऊपर आता है उस पर आपको क्लिक है वो कर देना है। क्लिक करने के बाद ये एप्लीकेशन आपको है वो डाउनलोड है वो कर लेनी है। मैंने मेरे फ़ोन के अंदर वो डाउनलोड की हुई है। चलो मैं ओपन है वो करता हूँ। ये अपने फ़ोन के अंदर इसको ओपन है वो कर लेना। ओपन करने के बाद इस इंटरफेस आ जाएगा। इस इंटरफेस आने के बाद यहाँ पर आपको प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना। फिर आपको एक साइज है वो चुन लेना है। चलो मैं ये चुन लेता हूँ 9:16 वाला। फिर साइज चुनने के बाद आपको क्या करना है, मीडिया वाले ऑप्शन पर जाना है और एक बैकग्राउंड है वो ले लेना है, कोई सा भी। चलो मैं ये एक बैकग्राउंड है वो ले लेता हूँ। ये बैकग्राउंड लेने के बाद इसकी सीमा आपको 28 से 30 सेकंड के बीच है वो रख देनी है। चलो मैं इसकी सीमा 28 सेकंड रख देता हूँ। फिर आपको बैकग्राउंड म्यूजिक लेना है। बैकग्राउंड म्यूजिक लेने के लिए आपको ऑडियो वाले ऑप्शन पर जाना है। सॉरी, कोई और बैकग्राउंड ले गया। चलो मैं लेता हूँ, कोई बैकग्राउंड ले लेता हूँ। आपको कोई एक बैकग्राउंड है वो ले लेना है। सॉरी ये, चलो ये मैंने ले लिया बैकग्राउंड। सॉरी ये रिंगटोन अब आगे चली गई थोड़ी। इसकी सीमा आपको थोड़ी धीमे कर देनी है, 40 के आसपास। थोड़ा मैं स्लो डाउन करके यहाँ से इसको फिर देखता हूँ। चलो ये हो गया। फिर ऑडियो वाले ऑप्शन पर जाना है। फिर मैं एक क्लिप लूँगा। अनुज आपको किरण ने याद किया। चलो ये मैंने एक क्लिप है वो ले ली। इसकी सीमा आपको 200 कर देनी है और राइट पर कर देना है कंप्रेसर और पिच है वो 1 कर देना है। फिर आपको इसको थोड़ा सा क्लिक करके इसको आगे खिसका लेना है। फिर इस पर क्लिक करना है। फिर ये साइड में 3 डॉट दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है और इसकी डुप्लीकेट है वो बना लेनी है। चलो मैं इसकी डुप्लीकेट फाइल है वो बना लेता हूँ। इस तरह आपकी इसकी डुप्लीकेट फाइल है वो बना लेनी है। चलो मैं 28 सेकंड तक आए जितनी डुप्लीकेट फाइल है इसको आपको बना लेनी है, ताकि सुनने में बीच बीच में आए, तब बहुत ही अच्छा रिंगटोन है वो आपकी बनेगी। चलो अभी मैं आपको सुनाता हूँ। अनुज आपको किरण ने याद किया है, प्लीज फोन उठाओ। अनुज आपको किरण ने याद किया है, प्लीज फोन उठाओ। अनुज आपको किरण ने याद किया है, प्लीज फोन उठाओ। ये दोस्तों रिंगटोन है वो बन चुकी है। अभी इसको आपको अपने फ़ोन के अंदर एक्सपोर्ट है वो कर लेना है। शेयर वाले ऑप्शन पर जाना है और इसको 360p पे और फ्रेम रेट है वो 30 कर देनी है। ये मेरे फ़ोन के अंदर ये इंस्टॉल हो रही है। तो आप ये ऐसी रिंगटोन बनना चाहते हैं तो आप मेरी वीडियो के नीचे कमेंट है कर देना। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे।